एक गांव में रामू नाम का किसान रहता था। उसके पास एक वफादार कुत्ता और एक शरारती बकरी थी। कुत्ता हमेशा खेत की रखवाली करता, लेकिन बकरी रोज खेत में घुसकर सब्जियां चबा जाती। एक दिन किसान ने गुस्से में आकर बकरी को बेचने का फैसला किया। जैसे ही वह बकरी को बाजार ले जाने लगा, कुत्ता उसके सामने खड़ा हो गया और भौंकने लगा। किसान चुसे दिखा। बकरी के गले में बंधी घंटी में एक सांप लिपटा हुआ था। कुत्ते ने बकरी की जान बचा ली थी। किसान मुस्कुराया और बोला, जिसे हम शरारती समझते हैं वो भी किसी दिन जरूरतमंद हो सकता है। उसने बकरी को गले लगाया और दोनों को प्यार से घर ले गया। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही और कहानियां सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।